ନା କଣ କହୁଛ କି ରବି sir ମୌସୁମୀ sir Physics sir ଯୋଉ ମାନେ ତମ୍ବି ରଖିନ ଆଉ କଣଟା ଲାଭ? ଆଚ୍ଛା 25 ହେବ। ଆଜ୍ଞା ମ୍ୟାମ କିଏ ମୌସୁମୀ ଆମ ଅଭିପ୍ସା ଅଭିପ୍ସା ବି ରଖିଛ? ଆଜ୍ଞା 28। ମାନେ ଅଦର କେହି କଣ ପାଇଁ ରଖିଲେ? ଏମିତି ତ କିଛି ଡିସ୍କସନ ବି ମାନେ ଏମିତି ତ କିଛି ଆସିନଥିଲା ମାନେ ନ କରିପାରିବା ଭଳିଆ। ମୁଁ ଆଜି ଡିସ୍କସ କରୁଛି ଅଲଦୋ ମାନେ ଲାଷ୍ଟ ସଣ୍ଡେ ଟିକେ ଡିଫିକଲ୍ଟ ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଲାଷ୍ଟ ସଣ୍ଡେ ସେମିତି କିଛି ଡିଫିକଲ୍ଟ ନଥିଲା। ମ୍ୟାମ ଫ୍ରିକ୍ସନ ଜାଣିନଥିଲି, ମ୍ୟାମ ଫ୍ରିକ୍ସନ ପଢିନଥିଲି। ଫ୍ରିକ୍ସନ ତାପରେ ଆଜ୍ଞା ତାହେଲେ ଚଳିବ, ନହେଲେ କରି ପକେଇଥାନ୍ତ। ଆଚ୍ଛା ଚଳିବ, ସେକ୍ସନଟା ଅଛି। ହଉ ଏଥର ଅଛି ୱାର୍କ ଏନର୍ଜି ପାୱାର ହେଲା। ୱାର୍କ ଏନର୍ଜି ପାୱାର ର ସେମିତି ଭେରି ମାନେ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ଥିଓରିଟିକାଲ ଜିନିଷ ଗୁଡା ଅଛି କୋଶ୍ଚିନ୍ସ ରେ। ମୁଁ ତମକୁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ କରଉଛି, ତମକୁ ଯଦି ମୁଁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଦେବି ତମର ହେଇଯିବ କିଛି ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ଯୋଉ ଥିଓରିଟିକାଲ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ଜିନିଷ ଏଇଥିପାଇଁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଢୁଛି ବିକଜ ତମେ ପଢୁନ, ତମେ ବୁକ୍ସ ଖେଳଉନ କି ତମେ ପଢୁନ, ତ ସେଥିପାଇଁ ତମକୁ ଓନଲି ଥିଓରିଟିକାଲ କୋଶ୍ଚିନ୍ସ ଦିଆ ହଉଛି। ଖାଲି ତମେ ନୁହେଁ, ଅଦର ଗ୍ରୁପ ସମସ୍ତେ ସବୁ ସେ କୋଶ୍ଚିନ୍ସ ଗୁଡା କରୁଛନ୍ତି, ସେଥିରେ ବି ବହୁତ ସାରା ଡାଉଟ୍ସ ବାହାରୁଛି। ଆଉ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଭଲ ଜିନିଷ, ବେଶୀ ଥିଓରିଟିକାଲ କନସେପ୍ଟ ବେଶୀ କୋଶ୍ଚିନ୍ସ କଲାବେଳେ ଆଟେନ୍ ଭୁଲ ହୁଏ ଥିଓରିଟିକାଲ ଜିନିଷ ଗୁଡା, ବିକଜ ଏ ବି ସି ଡି ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ଟାଇପ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ସ ଏଗୁଡା ହୁଏନି। ତ ସେଇ ହିସାବରେ ଏବେ ଯୋଉ କୋଶ୍ଚିନ୍ସ ପଡିଛି ସଣ୍ଡେ ୱାର୍କ ଏନର୍ଜି ପାୱାର ର, ୱାର୍କ ଡନ୍ ଆଉ ଏନର୍ଜି ପଡିଥିବ ହେଲା, ଆରାମସେ କରିବ। ତମକୁ ଗୋଟେ କୋଶ୍ଚିନ୍ସ ଥିବ, କହିଦଉଛି ଗୋଟେ ମାର୍କ ମିଳିଲା ତମକୁ ଫ୍ରିରେ, ଗୋଟେ କୋଶ୍ଚିନ୍ସ ଥିବ ନୋ ୱାର୍କ ଇଜ୍ ଡନ୍ ହେଲା କି? ଶୁଣ ସମସ୍ତେ, ଶୁଭୁଛି ରାବିଆ ଶୁଭୁଛି, ତମକୁ ଥିବ ନୋ ୱାର୍କ ଇଜ୍ ଡନ୍। ନୋ ୱାର୍କ ଇଜ୍ ଡନ୍ ମିନ୍ସ ଆମେ କଣ କଲେ ମୋ ୱାର୍କ ଡନ୍ ଟା, ନୋ ୱାର୍କ ମିନ୍ସ କଣ ୱାର୍କ ଡନ୍ ଟା କେତେ ଆସୁଥିବ ଜିରୋ, ତା ମାନେ ମୋର କଣ ଅପସନ୍ ଅଛି ଯୋଉଥିରେ ମୋ ୱାର୍କ ଡନ୍ ଟା ଜିରୋ ହଉଥିବ? ଅର୍ପିତା ହ୍ୟାଲୋ କହିଲୁ, କଣ ଅପସନ୍ ଅଛି ଯୋଉଥିରେ ମୋ ୱାର୍କ ଡନ୍ ଟା ଜିରୋ ହଉଥିବ? ଯେତେବେଳେ ଥିଟା ରେ 90 ହେଇଥିବ ମ୍ୟାମ। ଭେରି ଗୁଡ, ଇଫ ଥିଟା ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ 90 ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ବି ଜିରୋ ହେଇଥିବ। ଭେରି ଗୁଡ, ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ବି ଜିରୋ, ଏଇ ଦିଟା ଅପସନ୍ ଆମକୁ ଥିବ। ସେ ତମକୁ ଥିବ ୱେନ୍ ଦ ଆଙ୍ଗେଲ ବିଟୱିନ ଫୋର୍ସ ଆଣ୍ଡ ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ଇଜ ପରପେଣ୍ଡିକୁଲାର ଟୁ ଇଚ୍ ଅଦର, ଅର୍ ଥିବ ଫୋର୍ସ ଆଣ୍ଡ ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ଆଙ୍ଗେଲ 90, ଅର୍ ଥିବ ନୋ ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ଇଜ ଦେୟାର ଅର୍ ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ଇଜ ଜିରୋ। ବୁଝିପାରିଲ? ତମେ ଅପସନ୍ ପଢିକି କଣ କଣ ହଉଛି, ଏଇଟା ଫାଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପାଇଲ। ହଁ କୁହ, ଆଉ ଥରେ କୁହନ୍ତୁ, ଟିକେ ଶୁଭିଲାନି ମତେ କିଛି। ଅର୍ପିତା ମୁଁ ପଚାରିଲି କି ସଣ୍ଡେ ଏକ୍ସାମ ଯୋଉ ଦବ, ମୁଁ ପଚାରିଲି କି ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଥିବ ତମକୁ ନୋ ୱାର୍କ ଇଜ୍ ଡନ୍ ମିନ୍ସ କଣ ଅପସନ୍ ଥିବ ତତେ ଚାରିଟା, ତ ତା ଦେହରେ ମତେ କହ ନୋ ୱାର୍କ ଇଜ୍ ଡନ୍ ମିନ୍ସ କଣ ୱାର୍କ ଡନ୍ ଟା ଜିରୋ, କଣ କଣ ଅପସନ୍ ମୋର ୱାର୍କ ଡନ୍ ଜିରୋ ହେଇପାରିବ? ଆମର ଯେତେବେଳେ ଫୋର୍ସ ଆଉ ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ନାଇଁଟି, ନହେଲେ ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ଜିରୋ। ଭେରି ଗୁଡ, ଏଇଟା ପଚରା ହେଲା। ସୋ ଏଇ ସବୁ ଯୋଉ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ସ ଅଛି ଆରାମସେ ମନ ଦେଇ କରିବା। ଆଚ୍ଛା ଏଥର କୌଣସି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ସ ପ୍ରିଭିୟସ ତମର ପଢା ହେଇନଥିବ, ଫ୍ରିକ୍ସନ ଏମିତି ସବୁ କିଛି ଆସିବନି, ତ ସବୁ ତକ ୱାର୍କ ଆଉ ଏନର୍ଜିରୁ ଆସିବ। ଏବେ ତମେ ରଖିପାରିବ ତ ଆରାମସେ ମାର୍କ, ଡିସକସ୍ କରିବି ତମେ ରଖିବ ଆରାମସେ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭୁଛି କି? ଅନନ୍ୟା ରିତୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭୁଛି? ଶୁଣ, ମୁଁ ଏବେ କହିଲି ୱାର୍କ ଏନର୍ଜି ପ୍ରିନ୍ସିପଲ ହେଲା। ୱାର୍କ ଏନର୍ଜି ପ୍ରିନ୍ସିପଲ ଆମେ କୋଉଠୁ ବାହାର କରିଥିଲେ? ଫାର୍ଷ୍ଟ ଇକ୍ୱେସନ ଅଫ ମୋସନ, ଇକ୍ୱେସନ ଅଫ ମୋସନ ରେ ମୁଁ ଲେଖିଲି ଗୋଟେ ଇକ୍ୱେସନ, ଭି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ ୟୁ ସ୍କୋୟାର ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ 2a। ସମସ୍ତେ ଆରାମସେ ବୁଝିବ, ପଚାରିବ। ସୋ ଏଇ ଟୁ ଯଦି ମୁଁ ସବୁ ବୋଥ ସାଇଡ୍ ଡିଭାଇଡ କରିଦେଲି, ଏଇଠି ଆଣି ଡିଭାଇଡ କରିଦେଲି, ତା ମାନେ ମୋର ଏଇଠି କେତେ ରହିବ ଆଉ, ଭି ସ୍କୋୟାର ବାଇ ଟୁ ମାଇନସ ୟୁ ସ୍କୋୟାର ବାଇ ଟୁ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଏସ୍। ବୋଥ ସାଇଡ୍ ଆମେ ଯଦି ଏମ୍ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରିଦଉଛନ୍ତି, ମୁଁ ପାଇଲି ଏମ୍ ଏସ୍ ଯୋଉଟା ଆମେ ଲେଖିଛନ୍ତି। ଇଏ ହେଲା ମୋର କାଇନେଟିକ ଏନର୍ଜି ହାଫ ଏମ୍ ଭି ସ୍କୋୟାର, ଇଏ ବି ମୋର କାଇନେଟିକ ଏନର୍ଜି ହାଫ ଏମ୍ ୟୁ ସ୍କୋୟାର, ଇଏ ହେଲା ଏମ୍ ଏ ଏସ୍। ଫୋର୍ସ ଆମେ କଣ କହିଥିଲେ କି ରେ, ମାସ ଇଣ୍ଟୁ ଆକ୍ସେଲରେସନ କହିନଥିଲେ? ତା ମାନେ ଏମ୍ ଏ ଜାଗାରେ ଆମେ ଲେଖିଲେ ଫୋର୍ସ, ଏସ୍ କୁ ଏସ୍ ଆଜ୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ରହିଲା। ଓକେ, ହାଫ ଏମ୍ ଭି ସ୍କୋୟାର ରଖିଲ କାଇନେଟିକ ଏନର୍ଜି, ଭିଟା କଣ ଆମେ କହୁଥିଲେ ଫାଇନାଲ ଭେଲୋସିଟି।
यूटा कौन आम कहते इनिशियल वेलोसिटी सो मुझे काइनेटिक एनर्जी पाइबी मुझे लिखिली मोर काइनेटिक एनर्जी फाइनल माइनस काइनेटिक एनर्जी इनिशियल एटा हला मोर फोर्स एम ए एटा हला डिस्प्लेसमेंट तमे वर्क डन लास्ट क्लास रे पढिन कि फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट सो मोर एटा हे गला डब्ल्यू सो डब्ल्यू इज इक्वल टू फाइनल माइनस इनिशियल को चेंज लिखा जाए ए सिंबल ले सो मो लिखिली चेंज इन काइनेटिक एनर्जी और तमे मन रखी परिबो डब्ल्यू इज इक्वल टू कोन हाफ एम भी स्क्वायर माइनस हाफ एम ई स्क्वायर एतिके जिंस आमे मन रखी परिबा समस्ते बुझिलो वर्क एनर्जी प्रिंसिपल समस्ते बुझिलो यस मैम हला समस्ते कुह ना न कहुति बोले भाबुनो कि कहिबनी म जन जन मन पडुछ जन जन मन पडुनो एते गुडा ना केमते मन रखी कहिलो ऑफलाइन क्लास है जे संगे संग सब कहि देबी अच्छा एबे कुह ए स्टूडेंट कैरी जे बैग ता बैग रो वेट अछि 5 केजी ठीक हैला से ग्राउंड फ्लोर रो जाउछि फर्स्ट फ्लोर तक एंड ग्राउंड फ्लोर ऑफ फर्स्ट फ्लोर भितरे डिस्टेंस हला 2 मीटर द वर्क डन बाय द बॉडी इज केते हबो कहिलो वर्क डन बाय द बॉय इज अच्छा वर्क डन पते अछि वर्क डन नो कोन फार्मूला एफएस सुनो एबे मन दे कि सुनो मते एस अछि कि नहीं देखिलो 2 मीटर नहीं यस मैम फोर्स रो कोन फार्मूला मास इनटू एम ए एम अछि कि नहीं एथि कहिलो 5 केजी अछि वेरी गुड बाकी दरकार के ए ए हमको एक्सेलरेशन छि नहीं वेरी गुड फोर्स इक्वल टू एम ए माने मु एफ इक्वल टू एमजी भी लिखि परिबी बुझि पल्ला माने वेट जोटा कहउचंती एफ इक्वल टू एम जी लिखी परिबा इक्वेशन ऑफ मोशन ने कहितले एटा लीनियर एक्सेलरेशन एटा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी बुझिलो समस्या आउ कार डाउट अछि त माने मु डब्ल्यू इज इक्वल टू एम जी ए एस ता को लिखी परिबिनी आई गेस अच्छा एबे मते कहो मु जदी जी ता को 9.8 पुट करली मास मोर 5 अछि डिस्प्लेसमेंट 2 अछि एटा हेगला तमरो 10 9.8 हेला 98 इनटू 10 कैंसिल हेगल 98 ऑप्शन ने 98 अछि कि नहीं ता माने जी ता को हमरो 9.8 और नियरली इक्वल टू 10 निया जाय थाय जोठ तमे कैलकुलेशन करिवो 9.8 होउनी सेठी 10 पुट करिवो एंड 10 दिया जाय थाय तमको जदी जी 10 नबारे थिबो से 10 ब्रैकेट रे दे दबो हैला सो मु एम जी जगर मोर 10 पुट करली डिस्टेंस ता मु 2 लिखिली तो मु पाइली 100 जूल ऑप्शन सी हबो ना नहीं कहिलो यस मैम काहार डाउट अछि पचार आराम से झरा ना हला कि रे समस्त पचार हला हे गला समस्त क्वेश्चन नंबर 1 नेक्स्ट मन देखी सुनो संडे एग्जाम पे सुनो काइनेटिक एनर्जी लास्ट क्लास से डिस्कस करी थी काइनेटिक एनर्जी हमें कौन कहिले एनर्जी पोजेस्ड बाय ए बॉडी बाय वर्च्यू ऑफ इट्स मोशन दैट मींस हमें कौन कहिबा मोशन थिला बेले जो एनर्जी गेन होउछि हमें ताको कहउछन्ति कौन काइनेटिक एनर्जी समस्त बुझिलो मूव कला बेले मोशन ता मस्त होउथिबो काइनेटिक एनर्जी मु कोन कहि परिबि फार्मूला हाफ एम वी स्क्वायर कि नाही फेयर एम हैला मास ऑफ द ऑब्जेक्ट वी हैला कोन वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जेक्ट हैला मु तुमको लास्ट क्लास रे कहिथिली काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू हाफ एम वी स्क्वायर रे मु जदि न्यूमरेटर आ डिनोमिनेटर रे गोटे गोटे एम मल्टीप्लाई करली मोर एम स्क्वायर वी स्क्वायर हे जइबो कि नाही कहिलो समस्ते यस मैम तो मोमेंटम पी इज इक्वल टू हमें एम वी नउछंती नाही कि रे सो पी स्क्वायर एबे केते हे जइबो एम स्क्वायर वी स्क्वायर वेरी गुड एबे काइनेटिक एनर्जी हमें केते लिखि परिबा एम स्क्वायर वी स्क्वायर जगह रे मु लिखिली पी स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2m जेंति अछि लिखिले 2m हबो देखिलो काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू समस्त
पूजा ईश्वर समस्त ईश्वर बुझिलु अनैसा बुझिलो तब मैंने कौन पे लेट रे जॉइन हो चुके रे टाइम रे जॉइन हो ना श्रीनाथ शुभेंदु हैला जहाँ फर्स्ट क्लास थी वो कही वो देखा क्वेश्चन देखो ये बे एमिटी क्वेश्चन संडे एग्जाम में आती वो क्वेश्चन देखो ए फोर्स ऑफ हंड्रेड डाइन को यूनिट अच्छी फोर्स रो जनरल यूनिट में कौन कौन सी अच्छी न्यूटन आउ डाइन डाइन टा को यूनिट सीजीएस ए फोर्स ऑफ हंड्रेड डाइन एक्ट्स एट ए पार्टिकल ऑफ मास 0.5 केजी हैला मास हमको दे देला 10 सेकंड दे छि टाइम टा कैलकुलेट द वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल एंड काइनेटिक एनर्जी प्रोड्यूस्ड हैला सुनो समस्ते अच्छा मते कहो एबे मते कहिलु शुभेंदु जदी मोर फोर्स रो यूनिट टा डाइन ने अछि मास टा का धरे रहिबा दरकार ग्राम रे ग्राम ग्राम नु है केजी अछि हमको ग्राम दरकार सानो यूनिट दरकार डाइन टा हला सानो दी प्रकार यूनिट बारंबार हम कहूची गोटे एसआई यूनिट एंड अनदर वन इज सीजीएस यूनिट तमे देखिबो कोन तुमको देछि ऑप्शन देखिबो कोन ये डाइन अछि ये मोर केजी अछि गोटे केजी केते ग्राम 1000 ग्राम ता माने 10 पावर 3 ग्राम मु लिखि देली 1000 टा को 10 पावर 3 हे गला हमे जानचंदी फोर्स इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन हैला एक्सेलरेशन इक्वल टू हमें केते पाइबा एफ बाय एम फोर्स हमको केते दै छी कुहो 1000 टाइम मास हमको केते छी कुहो 0.5 केजी 0.5 केजी मींस 500 ग्राम ये कैंसिल है गला ये रहिला 2 तब मैंने एक्सेलरेशन यूनिट कौन हो मीटर पर सेकंड स्क्वायर अच्छी सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर करिबो मीटर लिखा ही जाए सेंटीमीटर करिबो भूलने मीटर लिखा ही ची है ना बिकॉज सब तो को हमारा अच्छी को उधर सीजीएस यूनिट टाइम कौन दे ची 10 सेकंड सुना समझते एतकी बाटा समस्त बुझिलो शुभेंदु त्रिनाथ ईश्वर समस्त एतकी बाटा बुझिलो किरे जदि न बुझि पाछ पचार बुझिलो संडे एग्जाम भूल करिवन सेति एबे मते कहो कोन पचारी छी काइनेटिक एनर्जी काइनेटिक एनर्जी फार्मूला कोन हाफ एम वी हाफ एम वी ता माने हमको वेलोसिटी ता दरकार जोटा नाही बुझि पाला एबे हमको 10 सेकंड रे देती फोर्स 10 सेकंड पर तो इनिशियली ऑब्जेक्ट ता छ रेस्ट लेट जीरो पार्टिकल ता रेस्ट रो छ वेलोसिटी पता छ माने कोन फाइनल वेलोसिटी त माने 10 सेकंड पर मोर वेलोसिटी ता केते होबो त माने मु इक्वेशन जदे अप्लाई करबी v इक्वल टू u प्लस at v मते पतरि छ u ता त नेली 0 a केते अछि 2 इनटू टाइम अछि 10 त माने मोर वेलोसिटी केते हे गला 20 देखो 20 सेंटीमीटर पर सेकंड सेकंड स्क्वायर 20 सेंटीमीटर पर सेकंड करबो एटा तो काइनेटिक एनर्जी एबे मोर फार्मूला कोन हाफ एम वी स्क्वायर हाफ रहिला मास तमरो 500 वी स्क्वायर माने 20 रो स्क्वायर दैट मींस 20 इनटू 20 तमे लिखि देला 220 कैंसिल कर देबो पाइबो 10 पावर 5 यूनिट कोन आसीबो एनर्जी रा यूनिट कौन जूल वर्क जूल वर्क नहीं चले ऑर्ग नहीं चले एठी हमें यूनिट कौन लिखिबा ऑर्ग ऑर्ग लिखिबा सुना समस्त बुझो वॉइस इको हो जे की इको हो जे हां मते भी सुभुचे से एबे ठीक हैला अच्छा देखो क्वेश्चन नंबर 1
बहुत सारा क्वेश्चन अच्छे काइनेटिक एनर्जी रो जोटा के पढ़वार मान एग्जाम्स पकई एंड एम क्वेश्चन पढ़े क्वेश्चन नंबर वन देख लो किसी प्रॉब्लम अच्छे कि समस्ते कह थ्योरी पढ़ी प्रॉब्लम पढ़ी खाली कौन थ्योरी ना कौन सांगे सांगे एग्जाम रे प्रॉब्लम पड़ी मिसा मिसा मैं यू 80 कहीं के हला देखे सुने तत्ते थी कौन पता थी काइनेटिक एनर्जी पता थी कैलकुलेट द वेलोसिटी ओब्वियसली मोर 10 सेकंड पारे जो वेलोसिटी ता माने कौन फाइनल वेलोसिटी नहीं की आउ मोर कौन एठी इनिशियल वेलोसिटी किछ देई छी की देखिलु क्वेश्चन ने इनिशियल वेलोसिटी किछ नाही सेठी पई हम इनिशियली लेट ऑब्जेक्ट आर रेस्ट रची इनिशियल वेलोसिटी 0 एंड फाइनल वेलोसिटी हमें कैलकुलेट करले एबे बुझिलु समस्तक रहला त्रिनाथ न्यू मास्टर आज क्लास सुबेंदु ईश्वर हला कि रे झी मान सब कह तम मान कि कहुन है नेक्स्ट देखो नेक्स्ट ए बुलेट ऑफ वेट 10 ग्राम हैला इज फायर्ड विथ ए वेलोसिटी 800 सेंटीमीटर पर सेकंड देखिलो एटा ग्राम रे अछि एटा सेंटीमीटर पर सेकंड सब तक को यूनिट रे अछि सीजीएस वेरी गुड आफ्टर पासिंग थ्रू ए मड वॉल 100 सेंटीमीटर थिक गोटे वॉल को पास करूछि बुलेटटा से वॉल रो थिकनेस हला 100 सेंटीमीटर देला इट्स वेलोसिटी फॉल्स टू 100 सेंटीमीटर पर सेकंड सुनो जतले बुलेट टा एठी मोर वॉल अछि 100 सेंटीमीटर बुलेट टा गला बुलेट रो वेट दै छि 10 ग्राम से जतले स्टिक कला एठी जतले फायरिंग कला जतले एठी वॉल को पास करू छि से वेलोसिटी टा 800 सेंटीमीटर पर सेकंड रो कमी जाय कि हे जाउ छि केते 100 सेंटीमीटर पर सेकंड से पतेला तुमको फाइंड द एवरेज रेजिस्टेंस ऑफर्ड बाय द वॉल एवरेज रेजिस्टेंस ऑफर्ड बाय द वॉल इज नथिंग बट हमरो कोन हैला वर्क डन अगेंस्ट फ्रिक्शन सुनो मु तुमको कहू छी जति कहू छी मन रखो बिकॉज फ्रिक्शन गोटे चैप्टर एबे सुनो मु नेली आरो वर्क डन टर्म अछि माने मोर फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट दरकार नहीं कि वर्क डन टा और हम कहि परबा हमको मास अछि इनिशियल वेलोसिटी अछि फाइनल वेलोसिटी अछि ता माने वर्क डन टा हम कोन लिखि परबी चेंज इन काइनेटिक एनर्जी हाफ एम वी स्क्वायर माइनस हाफ एम यू स्क्वायर होबो ना नाही कहिलो हमर वर्क एनर्जी प्रिंसिपल ले पकेबा हम लिखली इनिशियल काइनेटिक एनर्जी हाफ एम यू स्क्वायर हाफ रहिला मास रहिला तमरो 10 ग्राम u square means 100 into 100 100 ra square kari paribo 100 into 100 calculation kale paile 32 into 10 power 5 unit kon asibo energy ra subhendu org asibo ni because cgs nau chanti again final kinetic energy jetale calculate karuchanti half rahila mass 10 gram rahila velocity 100 सेंटीमीटर पर सेकंड 100 इनटू 100 कर देबा पाइबा 0.5 इनटू 10 पावर 5 पावर एति वाटे समस्त बुझिला यस मैम तापर हमको दरकार चेंज इन काइनेटिक एनर्जी बिकॉज़ हम वर्क डन कहुतंती हाफ काइनेटिक एनर्जी फाइनल माइनस काइनेटिक एनर्जी इनिशियल जोटा के हम कहिले चेंज इन काइनेटिक एनर्जी तो फाइनल मु लिखली 32 इनटू 10 पावर 5 फाइनल 0.5 इन 10 पावर 5 एटा हला 32 इनटू 10 पावर 5 त माने 32 रो 0.5 गले केते 31.5 इनटू 10 पावर 5 जेंती थिला सेतकी रहिला ओ एनर्जी रो यूनिट हला ऑर्ग केथि ओटा माइनस साइन आसीला नाही कि देखिलो माइनस साइन एथि ओटा आसुनी तार मोड नै जिया बिकॉज एनर्जी एनर्जी ताको मैग्नीट्यूड नै कि पॉजिटिव रे हमें लिखि परबा सो मो मोड नै गले मु लिखली 31.5 इनटू 10 पावर 5 पर हला समस्तकर एथि बाट देखिलो हला कि रे नेक्स्ट
एवरेज रेजिस्टेंस ऑफर्ड बाय द वॉल माने वर्क डन अगेंस्ट फ्रिक्शन तोर एवरेज रेजिस्टेंस माने वॉल जो अपोजिशन टा करूची सेइटा नथिंग बट वर्क डन ड्यू टू फ्रिक्शन ता माने फ्रिक्शनल फोर्स गोटे पछरु टाने गोटे फोर्स हला आमे आराम से चाली परछंती कोन पई आमे जाउछंती हमर एक्सटर्नल फोर्स गोटे फ्रिक्शनल फोर्स जे कि सरफेस आ दी एक्सटर्नल फोर्स रो हेलो यस मैम सुबह जगे रे ओके मैम फ्रिक्शनल फोर्स रो काम अपोजिट फोर्स आमे लाइक कहुतने बाली रे आमे कोन चाली परु छंती जेमिति नॉर्मली चालु छंती बाली रे चलले कष्ट होनी कोन पई कष्ट हुए ड्यू टू मोर फ्रिक्शन बहुत सारा फ्रिक्शन सेटी आमे आमो बळ देखि टाणु जाउ छंती फ्रिक्शनल फोर्स पछो को टाणु छी फ्रिक्शनल फोर्स रो काम आमो एक्सटर्नल फोर्स रो पछो को टाणीबा सेठी जेहेतु फ्रिक्शनल फोर्स बाली रे फ्रिक्शन ता अधिक आमो को पछो को अधिक टाणु छी आमो एक्सटर्नल फोर्स ता कम रही जाउ सेति पई हमको कष्ट होय जेतले बाइक ने कि जाउ छ चार कोन सुनु जके रे सर जेतले त हम बाइक ने कि जाउ छ तुम एते रेनी डे रे जाउ छ तुम घर लोग कोन कहउचंती धीरे चलेबो नहले स्लिप करि जइबो कोन पई स्लिप करि जइबो जेहेतु लेस फ्रिक्शन नहीं कि सो फ्रिक्शन नो काम होला हम एक्सटर्नल फोर्स रो अधिक हे परे कम हे परे ता अगेंस्ट रे काम करू छी जेतेबेले हमर बुलेट टा जाय के फायर हमर स्ट्राइक कला वॉल ले जो रेजिस्टेंस अपोज हैला से रेजिस्टेंस इज नथिंग बट वर्क डन सेति कि वर्क डन ही हैला ता उपरे सो सेति पई हम वर्क डन नो फार्मूला हम जानि छंती कोन चेंज इन काइनेटिक एनर्जी माने काइनेटिक एनर्जी फाइनल माइनस काइनेटिक एनर्जी इनिशियल सो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी माने कोन फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट हम कहचंती वर्क डन आपको लिखे ले हाफ एम वी स्क्वायर माइनस हाफ एम वी स्क्वायर जोटा के ऑलरेडी हमें कैलकुलेशन करी दे छंती फोर्स रहिला तोर डिस्प्लेसमेंट केते आसी 100 सेंटीमीटर मल्टीप्लाई करलु एठी आनी के 100 डिवाइड कर देलु हमें पाइले फोर्स 3,1500 डाइन देखिलो से तमुक पताते फाइंड द एवरेज रेजिस्टेंस ऑफर्ड बाय द मॉडल एवरेज रेजिस्टेंस मींस एवरेज फोर्स केते फोर्स पड़ी छ से वॉल ऊपर देखिलो हबो के नाही हंड्रेड पर तो अच्छी डिस्प्लेसमेंट टा वॉल लो थिकनेस टा एति की 100 सेंटीमीटर गला परे तार वेलोसिटी कमुची तमन ता डिस्प्लेसमेंट केते हला 100 सेंटीमीटर 100 सेंटीमीटर हला के रे चंदन ईश्वर लेना थेला यस मैम समस्त गर्ल्स माने को हला ना मु आउ थरे बुझैबी हेला मैम माउथर टिकी कहि दियंतु लास्ट पार्ट एवरेज रेजिस्टेंस तोरे एवरेज रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस माने कोन अपोजिशन नहीं कि तोर बुलेट टा गला सुनो योर फोन दियो समस्ते मोर लोक काटे कोन टिके बाहर आसी बसले होनते नि घर तो घर लोक तो काम करिवे पार्टी तो करिवे तम मानन पई आसे पार्टी बंद करिवे कि तमे टिके बाहर आसी बसी गले कि बाहर दांड रे बाड़ी रे तमर मानन कर बालकनी फालकनी रे बसले होनता नि तेंते घर भीतर फैन फैन देकि बसी थिबो देखो एवरेज रेजिस्टेंस मीन तोर बुलेट टा गला परे वॉल को जो रेजिस्टेंस तो अपोजिशन सेटा आसु छि ता ऊपर तो अपोजिशन बाय रेजिस्टेंस इज नथिंग बट आवर फोर्स रेजिस्टेंस गोटे फोर्स नहि कि माने फ्रिक्शन टा गोटे फोर्स नहि कि फ्रिक्शन टा रेजिस्टेंस आस्ते माने तमे कहबे एटा गोटे फ्रिक्शनल फोर्स मो फोर्स रे गल्ला ताको अपोजिट करू छी माने गोटे फ्रिक्शनल फोर्स सो आमे से फोर्स टा को बाहर करू छथि एबे बुझिलु करे यस मैम एगेन मैम हे गल्ला समस्त कर एगेन मैम नेक्स्ट देखो वेरी वेरी इंपोर्टेंट क्वेश्चन चार पांचटा करी छी देखो 2 मासेस दीटा मास अछि 1 ग्राम गोटे 4 ग्राम गोटे आर मूविंग विथ इक्वल काइनेटिक एनर्जी कोन हैला जो दीटा मास देला से दीटा मास दी जन जको इक्वल काइनेटिक एनर्जी रे जाउ छंती तांको दी जनकर काइनेटिक एनर्जी समान व्हाट इज द रेशियो ऑफ द मैग्नीट्यूड ऑफ देयर लीनियर मोमेंटा पी जो लिखु छ मोमेंटम ताक
ताकु भी आमे कहि परबा लीनियर मोमेंटम बा लीनियर मु जेतु दीटा आसुची मोमेंटा कहली प्लुरल अच्छा सुनो जेहेतु मोमेंटम पचारिछि काइनेटिक एनर्जी इक्वल देछि को फार्मूला अप्लाई करबा p2m कहिलो मु जते p2 / 2 सुनो जदि एटे हाफ एमवी स्क्वायर काइनेटिक एनर्जी रे अप्लाई करूछंती नो डाउट आमे बाहर करि परिया किंतु पूर्ण सेटे मास डिवाइड कर मास मल्टीप्लाई कर बहुत सारा काम करिया पड़िबो तो आमे कोन करिबा जत्ते बले तुमको लीनियर मोमेंटम विथ काइनेटिक एनर्जी देइथिबो मो कथा मन दे सुनुथिबो जदि मोमेंटम एंड काइनेटिक एनर्जी देइछि डायरेक्टली फार्मूला मोर अछि काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू p2 / 2m तुमको देछि दीटा मास 1 ग्राम और 4 ग्राम दी जनकर मास अछि दीटा ऑब्जेक्ट दे आर मूविंग विथ इक्वल काइनेटिक एनर्जी मीन मो फास्ट काइनेटिक एनर्जी पे लिखली p1 / 2m1 बुझिला समस्ते नेक्स्ट ऑब्जेक्ट पे के लिखली p2 / 2m2 थैंक यू बिकॉज़ काइनेटिक एनर्जी इक्वल मोर काइनेटिक एनर्जी हला p2 / 2m मते दीटा मास दैछि मु लिखली p1 / 2m1 इक्वल टू p2 / 2m2 2 बोथ साइड कैंसिल p1 / p2 / तको आ तळकु ने सिवा लिखबा p2 / इक्वल टू ए m1 तको ऊपर को ने जो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देले m1 / m2 हबो ना नाही कहिलो हला समस्त बुझिलो इक्वल टू m1 केते देछि 1 ग्राम m2 केते देछि 4 ग्राम ता माने मोर p1 / p2 केते हला 1/4 एबे मते कुहो p1 / p2 जदि मु करबी केते लिखबी 1/4 रूट ऑफ फोर ता माने मु केते पाइली 1/2 समस्त बुझिलो देखिलो एमते क्वेश्चंस आसे देखो समस्तंगर हला किरे एनर्जी मोर फर्स्ट काइनेटिक एनर्जी लिखिबे हाफ एम वी स्क्वायर लिखिली v1 / एंड दी जन को मास इक्वल अछि सो मु लिखिली हाफ एम मोर v1 केते 2 / 2 मु लिखिली 4 नेक्स्ट काइनेटिक एनर्जी पई के 2 पई लिखिबी हाफ एम वी स्क्वायर वी केते 1 मु लिखिली अगेन जन को रेशियो नै गले ये ला हाफ एम मति कैंसिल करूनी एथि बैंक करूना ते बिकॉज़ एथि हाफ एम ये हाफ एम कैंसिलिंग हे जीवो ता माने काइनेटिक एनर्जी रेशियो केते पाइबी 4:1 देखिलो हैला और किता बुझि यस देखो समस्त नहीं प्लाज हैला के हेराबिया हैला यस मैम यस बुझि पल्लानी पचारिबो एई गुडा इम्पोर्टेन्ट क्वेश्चन सुनो नेक्स्ट टू बॉडीज ठीक है इयरफोन फेरफोन दियो ता घर पार्टी करतन इधर घर लोकन को पार्टी करबेनी नहले तमे बाहर को आसो अरे डिस्टरबेंस होउछि तम मु त बसते बाहर काले म घर टिके डिस्टरबेंस होबो बोली मु बाहर बसि छि आसी कि मु पण खरा रे आ गरम रे बसछि ना नै देखो नेक्स्ट देला टू बॉडीज ए एंड बी ऑफ अनइक्वल मासेस एठी अछि इक्वल मास सेति पय हमें लिखि देले हाफ एम वी 1 स्क्वायर आ गोटे नै गले हाफ एम वी 2 स्क्वायर ये कैंसिल हेला परे मु करि परबी वी 1 स्क्वायर / वी 2 स्क्वायर किंतु एठी देला कोन दीटा बॉडीज ए एंड बी ऑफ अनइक्वल मासेस हैविंग सेम मोमेंटम बुझि पाला दीटा ऑब्जेक्ट नेबी दी जनकर मासेस अलगा अलगा लेट्स फर्स्ट रो m1 सेकंड रो m2 हैला दे सेम मोमेंटम माने लेट मो फर्स्ट मोमेंटम p1 सेकंड रो मोमेंटम p2 सेम मोमेंटम देछि मीन p1 = p2 हैला एंड
masses in the ratio 1:2 दि जन कर जो मास देला तांको रेशियो दे देला 1:2 ता माने m1 हला 1 m2 हला 2 देयर काइनेटिक एनर्जी आर इन द रेशियो तमके पछला जदि दिटा ऑब्जेक्ट रो अनइक्वल मास अछि मासेस रेशियो m1 बाय m2 तमको देला 1/2 देन व्हाट इज देयर काइनेटिक एनर्जी रेशियो क्वेश्चन समस्ते बुझिलो यस मैम समस्ते को 25 टा पिला छ हां मारो बिकॉज जदी भी जणे दि जण रही जाउ छ म आराम से बुझैबी 10 तर हेले म बुझैबी 15 थरो कहिले भी बुझैबी जदी न बुझि परे फोन करी के पछले भी म बुझैबी म एंती करे बुझाय त जामे मते भल लागिनी गोटे पिला भी न बुझिले जदी न बुझि त छ पछरो 2:1 तमको काइनेटिक एनर्जी रेशियो दैछ 2:1 वेरी गुड देखो p1 इक्वल टू p2 अछि सेही क्वेश्चन को से बारंबार एपर सेपट करके दउछि m1 v1 इक्वल टू m2 v2 मोमेंटम फार्मूला मोर mv जेहेतु दैटा ऑब्जेक्ट मो लेखिले m1 v1 इक्वल टू m2 v2 तो v1 / v2 केते मो लेखबी m2 / m1 हबो ना नाही कहिला m2 तमको दैछ 1:2 रेशियो त माने 1:2 माने कोन m1 1 m2 2 एतु m2 / m1 पाइली त माने मो 2/1 करबी 2/1 आज्ञा काइनेटिक एनर्जी फर्स्ट पार्टिकल पै लेखिली हाफ m1 v1 स्क्वायर m1 तोर 1 रहिला v1 तमको तू पाइलु केते 2 2/1 माने v1 टा 2 कैलकुलेट करलु पाइलु 2 काइनेटिक एनर्जी 2 माने हाफ m2 v2 स्क्वायर एके नामे कैलकुलेशन करले 1 दि जन को रेशियो नै गेले 2:1 समस्त बुझिलो यस मैम जदि मु यस मैम मैम जदि मु म्यूट करबे किछि मते सुभुनि पर घर लोक पार्टी करछन बाडा बाडी करछन यार पार्टी को कने म्यूट कर दियो आ सब प्रॉब्लम होछे एंड मम हम किछ कहि परने डिस्टर्ब होछे मैम जदि मु काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल पी स्क्वायर बाय 2m फार्मूला पके की करबी तो पी स्क्वायर बाय 2m पको न पी स्क्वायर बाय 2m कले तू करबु p1 स्क्वायर बाय 2m1 इक्वल टू p2 स्क्वायर बाय 2m2 बुझि पल्लु की यस मैम सेम पाइबो m2 / m1 2 कैंसिल होबो एंड p1 इक्वल टू p2 इक्वल टू p नै जेबो नहले कैंसिल होबो न एंड मते मोमेंटम इक्वल दै छी त मो p1 इक्वल टू p2 इक्वल टू p नै परबी बुझिलु यस मैम हां स्क्रीन में से न के तंकटी तुरंत म्यूट करबे यार पार्टी सुबु जी मूवी फुवी देखु छ बा टीवी फुवी देखु छ से पिला म्यूट कर दो ना पढ़ाई पर नहीं टोटली नेक्स्ट देखो काइनेटिक एनर्जी जत्ते के भी तमो क्वेश्चंस देउ छी सब तक काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम रो रिलेशन एंड वर्क डन इक्वल टू चेंज इन काइनेटिक एनर्जी फार्मूला सब तक क्वेश्चंस आसीओ एग्जाम ए एग्जाम रे भी आसे हमरे एंट्रेंस रे भी आसे माने रखुता एंड सब तक क्वेश्चंस एपर्ट सपोर्ट करके देउ छी केतले मोमेंटम इक्वल हेलानी त केतले काइनेटिक एनर्जी इक्वल हेलानी त अनइक्वल मास नेलानी त इक्वल मास नेलानी एमती नै कि हमें बाहर करछुंती नै कि सब जे समस्त देखो नेक्स्ट काइनेटिक एनर्जी ऑफ ए गिवन बॉडी इज डबल्ड कोन देला सुनो व्हाट इज इट्स मोमेंटम लास्ट क्लास पते थिली सुबुचे समस्त को यस मैम काइनेटिक एनर्जी डबल अछि तमको मोमेंटम पते छि सो मो रिलेशन अप्लाई करली के इक्वल टू पी स्क्वायर बाय 2m डायरेक्टली तमको एही रिलेशन ता पते रे को रिलेशन p is equal to 2m kinetic energy root over हबो के नाही देखिलो मु p square लिखली 2m into kinetic energy तो p केते हेगला square root of 2m into kinetic energy हबो के नाही लिखले हमको इनिशियली मोमेंटम अछि एटा त
तुमको कहला लेट काइनेटिक एनर्जी डबल ता माने मो जो न्यू मोमेंटम लिखली पी प्राइम 2m * काइनेटिक एनर्जी देकर 2k लिखली 2k हला तो सब बेले लेखिबो ऑप्शन ने तुमको √2p 1/√2 mtp देइथिबो ता माने हमको ओल्ड मोमेंटम आकार रे देइथिबो ओल्ड मोमेंटम ता केते 2m k √4 तो मो 2m k √4 ता को नै जिवे बाहर को बाकी के रहिथिबो एठी 2 2 रो √4 के √2 ये टर्म टा हे जो मोर पी ता माने मो जो न्यू मोमेंटम हैला केते टाइम्स हैला √2 टाइम्स देन ओरिजिनल मोमेंटम समस्त बुझिलो एबे मो जदी तुमको कहबे 3 टाइम्स इंक्रीज हैला 3 टाइम्स इंक्रीज हैला डायरेक्टली लिखो √3 टाइम्स इनटू ओरिजिनल मोमेंटम थैंक यू ना मोर ओरिजिनल मोमेंटम 2m के पढैला आ √2 √3 बाहर को आसी गला मो जदी कहबे 4 टाइम्स इंक्रीज हैला केते होबो न्यू मोमेंटम 2 2 वेरी गुड जदे हमें कहबा 9 टाइम्स इंक्रीज हला 3 * p 3 * p जदे म कहबी 7 टाइम्स √7 * p √7 एबे समस्त बुझिलो p टा 2m k √4 टा बाहर को नेला परे जहां बळिबो जदी मोर 4 अछि √4 नेली 2 जदी मोर 3 अछि √4 किछि होबा ना √3 टाइम्स एबे बुझिलो समस्त यस मैम यस मैम नेक्स्ट सुना जदी दीटा ऑब्जेक्ट अछि तांकर मोमेंटम इक्वल अछि सो मु लेखिली p1 is equal to p2 p1 मींस m1 v1 equal to m2 v2 लेखिबा हमे मु लेखिली m2 v2 दैट मींस m1 / m2 इक्वल टू केते लेखिले v2 / v1 होबो कि नहीं देखलु राबिया कहिलु v2 yes, होबो यस ताले मते कह मास आउ वेलोसिटी रो रिलेशन कोन हैला डायरेक्टली ना इनवर्सली कहलो अभिषा अर्पिता इनवर्सली एबे समस्त बुझिलो शुभेंदु बुझिलु ईश्वर र बुझिलो किरे त्रिनाथ सुबुति बुझुछु सो मास इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वेलोसिटी एंड वेलोसिटी इज आल्सो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू मास हमें कहि परिबा सो आमे लेखिबा कोन इफ टू ऑब्जेक्ट्स हैविंग इक्वल मोमेंटा देन मास एंड वेलोसिटी मास इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वेलोसिटी एंड वाइस वर्सा दैट मींस वेलोसिटी इज आल्सो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू मास बुझि पालो एटा को मने रखिथिबो समस्तंकर हैला बुझिलो यस मैम नेक्स्ट देखो एबे मु कहली पोटेंशियल एनर्जी सुन काइनेटिक एनर्जी हला मोशन पोटेंशियल एनर्जी हला पोजीशन बुझि पल्लो पोजीशन मींस समर ऑब्जेक्ट ता रेस्ट रे अछि हला रेस्ट पोजीशन ने जो एनर्जी गेन करू थई आमे कहू छन जे ताकू काई पोटेंशियल एनर्जी सब बेले माने रखिबो तमे त नेक्स्ट पढिबो एई सब्जेक्ट रो एई चैप्टर रो ही तुमको बेले बेले वर्क डन देथिबो ता माने तुम पोटेंशियल एनर्जी ही बाहर करियो बिकॉज वर्क डन इज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ पोटेंशियल एनर्जी हैला एबे हमें देखिबा देखो हम कहली पोटेंशियल एनर्जी केते प्रकार रो पोटेंशियल एनर्जी जानिछ तुम माने कहिलो समस्त को केते प्रकार रो पोटेंशियल एनर्जी जानिछ ग्रेविटेशनल हाँ ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी तापरे सुनो तीन ही प्रकार रो पोटेंशियल एनर्जी आमे अभी पढ़िबा गोटे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी हैला नेक्स्ट हैला स्प्रिंग रे पोटेंशियल एनर्जी वेरी वेरी इम्पोर्टेंट तापर पढ़िबा इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी हैला इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी तमो जेतले इलेक्ट्रोस्टैटिक पढेबी पढिबो ये हला ग्रेविटेशनल आ स्प्रिंग ता एथि हमें पढिबा एबे सुनो पोटेंशियल एनर्जी रो जेतले किछ एग्जांपल्स कहिबी काइनेटिक एनर्जी एग्जांपल्स तमे सब कहि परिबो जेतले हमें गोटे पोटेंशियल एनर्जी रो एग्जांपल्स कहिबा लाइक मो कहिबी हीराकुद डैम रे जेते बले वाटर स्टोर हेकी रहूची को एनर्जी से गेन करूची पोटेंशियल एनर्जी माने रखो बिकॉज सेठी एनर्जी स्टोर है कि रहूची एनर्जी स्टोर मींस पोटेंशियल एनर्जी सब बेले भादिबो एनर्जी सेठी कौन स्टोर है कि
वाटर लेवल स्टोर जैसे में के रहूची ना तापर जतना में वाटर ता को छाडू छंती देन हमें कहि परिया पोटेंशियल एनर्जी इज कन्वर्टेड टू इलेक्ट्रिकल एनर्जी एमती हमें कहबा हाइड्रोलिक डैम रे हमें कहउचंती जतना गोटे स्प्रिंग को स्टोर स्ट्रेच करूची हैला सुना जतना गोटे स्प्रिंग को स्ट्रेच करले स्ट्रेचिंग ऑफ स्प्रिंग भी हमरा एक्वायर करूची कोन पोटेंशियल एनर्जी जो वर्क डन टा हैला सेटा स्टोर हे कि रहइबो इन द फॉर्म ऑफ पोटेंशियल एनर्जी सुना समस्त मन देकी एपे तुमको जहां भी वर्क डन गोटे क्वेश्चन ने अछि म तुमको जतले प्रॉब्लम करे भी जानिबो गोटे वर्क डन गोटे अछि माने सेटा वर्क डन इज नथिंग बट पोटेंशियल एनर्जी सब बेले वर्क डन टा स्टोर हे कि रहे इन द फॉर्म ऑफ पोटेंशियल एनर्जी मु एबे तुमको कहिबी गोटे सिस्टम जे कौन से सिस्टम इक्विलिब्रियम रे अछि माने से तमार कोन कोछि एग्जिस्ट करूछि इन द स्टेट ऑफ मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी इक्विलिब्रियम रे जति अछि म तुम कहिबि धीरे धीरे सुनो फर्स्ट म कोन कहली ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी हैला सुबुछि समस्तंको सुनो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी ए पोटेंशियल एनर्जी को रिप्रेजेंट करबा यू रे सो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी मु लेखली केते mgh एटा तो समस्त जानि छ जानी ना अच्छा हमें लिखले एटा समस्त जान छ त काइनेटिक एनर्जी लिखले हाफ एम वी स्क्वायर और पी स्क्वायर बाय 2m एबे हमें पोटेंशियल एनर्जी लिखबा mgh हैला समस्त बुझिलो एबे मते को m ता कोन मास ऑफ द ऑब्जेक्ट और मास ऑफ द पार्टिकल h ता कोन नबा ग्रेविटी सॉरी हाइट d ता कोन नबा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी नै के मु लिखि दे सब तक हैला एबे मते कह ए जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी हम कैलकुलेशन करूछंती आर डायरेक्शन मु जदि कहिबी एटा सेम एज ग्रेविटी होउची ए जो एनर्जी ता ना अगेंस्ट ग्रेविटी होउची कहिलो मु सेम एज ग्रेविटी रे एनर्जी बाहर करछी ना अगेंस्ट ग्रेविटी रे जेके एनर्जी बाहर करूछी सेम सेम केमती होबो अगेंस्ट रे कोन पई हाइट रे रखुछ ऑब्जेक्ट ता को तमे झुले के रखुछ एच हाइट रे नउछ तमे पर ऑब्जेक्ट ता को अगेंस्ट ग्रेविटी नै के बाहर करूछ बुझिलो नहीं आमे जदि कहिबा मोर को ग्रेविटी काम तळ को छ मु कोन करछि ऑब्जेक्ट ता को सरफेस थ्रू नै के हाइट रे रखि मु पर हाइट कहू छै हाइट किछे हाइट रे रखि के ही कैलकुलेशन करछंती ता माने हम अगेंस्ट ग्रेविटी करले नि समस्त बुझिलो कि यस मैम बुझिला नि सुने फर्स्ट टाइम से लिख को होत मोर नै सुना क्लियर सब बुझि त सुना जत्ते बेले मु कहले एठी मोर गोटे सरफेस एठी हमें छिडा हाइ छंती हम को नै कि 20 मीटर हाइट रे रखि देबे देन हम को कहले कैलकुलेट इट्स पोटेंशियल एनर्जी तू जत्र 20 मीटर हाइट को तते निया गला तू अगेंस्ट ग्रेविटी रे गलो नि कि ग्रेविटी काम तळ को आसी हमे ना अगेंस्ट रे जाई कि आरंभ करू छंती एनर्जी कैलकुलेशन करू छंती एबे बुझेलु ऊपर को जाउ छी हाइट काइनेटिक एनर्जी रे सेम हो कि काइनेटिक एनर्जी सेम से के सेम काइनेटिक एनर्जी त ए मास रहला वेलोसिटी रहला मोमेंटम रहला सेते ग्रेविटी कथा ही नहीं किछि एनी सरफेस ऊपर हम लीनियर वेलोसिटी करले एक्सेलरेशन करले ई गुडा हम देखे म्यूट कितने थर कोई कोई ना मैं मो मुंडोटा बिंदा है लाइन हम कितने थर कोई हम त्रिनाथ जन जो टैंकुटी है त्रिनाथ रा त्रिनाथ म्यूट कर दो ना देखो त्रिनाथ को सुबह ही नहीं बता देखो सो आमे पोटेंशियल एनर्जी अगेंस्ट ग्रेविटी ने कि बाहर करले कि नहीं जे बुझि पा नथला बुझिला हैला कि रे आज्ञा अच्छा सुनो एते मु कहली एमजीएच
मु गोटे टेबल ऊपर बहीटा थोई छी तमको पचारी फाटी टेस्ट पोटेंशियल एनर्जी तमे कोन कहबो टेबल ऊपर अछि मु टेबल ऊपर बहीटा रखी छी मु कहबे बुक रो पोटेंशियल एनर्जी केते कोन कहबा सुनो जेकोणसे गोटे होराइजेंटल सरफेस नंबा होराइजेंटल सरफेस ता ऊपर जदे ऑब्जेक्ट आछि मो होराइजेंटल सरफेस नउ छी देन मोर हाइट सेठी किथि आसीबो कि जीरो हबो नि मु सेना गोटे हाइट रे रखिले कैलकुलेशन करबी मु ए सरफेस ऊपर आमे एटी सोई पड़ी छन सरफेस ऊपर अछि हाइट किथि नाही ता माने पोटेंशियल एनर्जी जीरो हबो नि बुझिलाबे समस्ते तो गोटे टेबुल उपर जदि बुक ता रखु चंती मु जदि बुक आउ टेबुल रो सरफेस को कैलकुलेशन करबे हाइट ही नाही बिकॉज़ ता सरफेस आ सरफेस कांटेक्ट रे छन हाइट ही नाही देन मु कहबी पोटेंशियल एनर्जी जीरो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी जीरो जदि हमें विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड आउ टेबुल देखबा देन बाहर करि परिया मु टेबुल एंड बुक उपर नेली सो एबे मु कहबी सब बेले मन रखिबो एटा क्वेश्चन सास ऑब्जेक्टिव टाइप इन एन होरे इन ए होराइजेंटल सरफेस पोटेंशियल एनर्जी इज जीरो कोन पई जीरो तमे मन रखो बिकॉज होराइजेंटल सरफेस माने हाइट नाही हाइट ता सब बेले पई होराइजेंटल ले किछि न थाय दैट मींस हाइट ता जीरो आमे सब बेले पोटेंशियल एनर्जी गोटा हाइट को जाई के कैलकुलेशन करंती देखिलो हबो कि नाही यस मैम समस्त बुझिलो 25 जन पिला झियो माने किछि बाटी सुबुनी यस मैम एबे मते देखो एबे एठी देखो एठी जो बाहर कले वर्क डन मु बाहर कली एम जी एस ता माने 2 मीटर हाइट रे अछि मु ताकु एच भी नै परिबी ता माने एटा मोर पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेट कली नि यस मैम बुझला सो वर्क डन जतले देइथिबो फोर्स न देइथिले भी तमे एम जी एच करके कैलकुलेशन करिवो जदि मोर पोटेंशियल एनर्जी अछि मु एम जी एच पुट करके कैलकुलेशन करबी आंसर सेम बिकॉज वर्क डन ता इन द फॉर्म ऑफ एनर्जी आकार रे स्टोर हुए एबे बुझिला नेक्स्ट सुनो वेरी वेरी इंपोर्टेंट स्प्रिंग रे पोटेंशियल एनर्जी केते आमे बाहर करिबा मासलेस लोडेड स्प्रिंग आर डेरिवेशन ता बहुत सारा डेरिवेशन फर्स्ट एक्स अछि आमे ताको टिके स्ट्रेच करिबा बहुत सारा डेरिवेशन अछि बट तमो को सेते जानिबा एमते किछि भी दरकार नै बिकॉज़ डेरिवेशन आमे दरकार नै सो कथा हला मोर स्प्रिंग रे पोटेंशियल एनर्जी केते स्प्रिंग रे पोटेंशियल एनर्जी को मो रिप्रेजेंट कली यू रे हला जदि मोर मास ता एम अछि एंड स्ट्रेचिंग डिस्टेंस ता तंको भीतर स्प्रिंग आ मास आ ए आ भीतर मोर जदि नेली एक्स अछि देन पोटेंशियल एनर्जी हला मोर हाफ के एक्स स्क्वायर माने रखिबो वेयर के इज स्प्रिंग कांस्टेंट माने रखिबो प्रॉब्लम करै बियार सब सो पोटेंशियल एनर्जी ऑफ स्प्रिंग मु केते कहली हाफ के एक्स स्क्वायर हला एक्स तम को देइथिबो 2 सेंटीमीटर 4 सेंटीमीटर 16 सेंटीमीटर एमती सब देइथिबो आमे बाहर करिबा केवल तमको क्वेश्चन केमती आसीथिबो एठी मोर एक्स अछि जतरे मु आउ टिके ताको स्ट्रेच कली लेट मोर एउ फेतिक बाटा डिस्टेंस हेगला 2x देन चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी केते बा इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी केते एमती क्वेश्चन थिबो आमे बाहर करिबा सेगुडा सो एबे मते कोन कहै सर मैडम मास रो तो किछि नाही नाही पर मासलेस आमे कहुतंती मास सह गोटे कांटेक्ट करिके रखिबा किंतु मास रो एनर्जी सहित किछि रिलेशन रहिबन एंड स्प्रिंग कांस्टेंट रे आसी परिब के इज इक्वल टू आमे लेखती ओमेगा बाय एम रो रूट ओवर सेति पई स्प्रिंग कांस्टेंट आसे बोले हमर मास रहिबो फ्रीक्वेंसी रहिबो किंतु जे मन किंतु जे कांस्टेंट को देखो स्प्रिंग रे पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेशन करो तो इट एक्चुअली पढ़ेगा एसएसएम सिंपल हार्मोनिक मोशन है ना सुनो स्प्रिंग रे जतला हमें कैलकुलेशन करते हैं पोटेंशियल एनर्जी फर्स्ट हमें अपना फोर्स नबा एक्चुअली इट एसएसएम रो है ना फोर्स ता हमर गोटे रिस्टोरिंग फोर्स सेट आसे इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू को हते माइनस एक्स माने नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट सो एफ इज इक्वल टू माइनस एक्स एठी ने आसे जेहेतु तो प्रोपोर्शनलिटी अछि एठी गोटे प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट आसला के स्प्रिंग जोगु जेहेतु आसु छि आकु हम कहिले स्प्रिंग कांस्टेंट
हला आरो बहुत सारा अछि डेरिवेशन बहुत सारा डेरिवेशन जोटा कि के सब तर नै म करै लेनी आउ सो एटा ए जिंस गुडा पूर्णी तम पढिबो एसएचएम रे पढिबो सब आडे दरकार के रो वैल्यूटा सब आडे दरकार ए गुडा केताले फ्रीक्वेंसी कैलकुलेशन करिवो इलेक्ट्रोस्टैटिक रे पढिबो बहुत सारा जगह रे पढिबे गुडा हला सुन k इक्वल टू ओमेगा बाय m रो रूट ओवर ओमेगा बाय m रो रूट ओवर म तमको एथि पे हेबे कहूनी एबे किछि दरकार नै आगो को दरकार एसएचएम रे दरकार एबे किछि दरकार नै एबे का पई जानो पोटेंशियल एनर्जी मोर हाफ k x स्क्वायर एंड आमे केमिति एनर्जी कैलकुलेशन करिबा तमको आंसर रे इन टर्म्स ऑफ k बा k वैल्यू किछि भी देइ नथिबो आंसर रे k भी रहिबनी किंतु केमिति आमे प्रॉब्लम टा सॉल्व करिबा सेटा आमे कॉलले जानि परिबा आराम से होबो बहुत इजी ए गुडा सो पोटेंशियल एनर्जी हाफ k x स्क्वायर इन ए स्प्रिंग समस्त बुझिलो यस मैम हला सुबिलानी 25 टा पिलांगर किछि भी यस मैम ते कहिबो ना एंती कहिले सिना गोट इंटरेस्ट लागियो मोर भी जोस हे जेबो तमार भी जोस हे जेबो पढिबा को भल लागि देखो मु एति के कोली नेक्स्ट आसला पावर सुनो पावर ता कोन पढिथिबो संडे एग्जाम रे मन देखि पढिथिबो संडे हिंदी मार्क मिलि गला ग्रेस रे सुनो पावर पावर आमे कहिबा रेट ऑफ डूइंग वर्क इज कॉल्ड पावर सुनो केमति आमे जानिबा दीटा सेम ग्राइंडर आमे नेले हला सुनो तम घर को नै गेलो तम मामा को देखैलो सेम हाइट सेम डिजाइन सब तक सेम अछि बट गोटे अछि 3000 गोटे अछि 2000 हला तमे तले नै कि देखैलो मौसम रो मां कहले तते ठकेइ देला कोन पई सेम सेम हाइट सब सेम कोन पई गोटे 3k नेला गोटे कोन पई 2k नेला तते ठकेइ देला इट 1000 तोठो अधिक नै गेला तमे केमिति बुझैबो कि ग्राइंडर दिटा अलगा बोली कौन कहिबो एटा हला 500 वाट रो लेट एटा हला 750 वाट रो आरो पावर अधिक आरो पावर कम एमते बुझैबो त मामा त पावर अधिक पावर कम मामा मा माने जानि परियै आमे कौन कहिबा एटा को स्विच देले माने किछ समय तक वेट करिया पड़ो एटा को स्विच ऑन करि माने संग संग हे जइबो एटे मीटर कम उठिला नै मीटर कम उठला एटे तोर यूनिट मीटर पैसा भी बनतिला ए सब कहले मा माने भारी खुशी कम उठला पर नहीं देख तो पावर आमे कहिबा रेट ऑफ डूइंग वर्क वर्क डन बाय टाइम हला पावर मन देखि सुनो जदी मु कहिली मो वर्क डन ता वेरिएबल माने वेरी करूची आउ तुमको वेरिएबल वर्क डन पढा हबा को सब सरले जदी मोर वर्क डन ता वेरिएबल मु कहिली माने सेम कांस्टेंट एनर्जी आसुनी कांस्टेंट वर्क डन नाही इंस्टेंटेनियस पावर कोन हबो पी इज इक्वल टू वेरिएबल माने विथ रिस्पेक्ट टू टाइम dw by dt कोले अपिता बुझेलु p हला dw by dt सो p इज इक्वल टू d by dt ऑफ वर्क डन फार्मूला कोन फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट कि नहीं पढ़ी दंती सो फोर्स ता बाहर को पळे आसिला ds by dt हो जेबो कि नहीं वेरी गुड ds by dt ता केते हे जेबो राबिया कहिलु वेलोसिटी वेलोसिटी ता माने तू पावर ता कोन पाइलु प्रोडक्ट ऑफ फोर्स एंड वेलोसिटी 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 एपे मते कहिलु पावर गोटे स्केलर क्वांटिटी ना वेक्टर क्वांटिटी कहिलो समस्ते स्केलर स्केलर क्वांटिटी स्केलर क्वांटिटी वेरी गुड पावर इज स्केलर क्वांटिटी कोन पाइ दीटा वेक्टर दीटा वेक्टर मल्टीप्लाई बढ़िया जानी गलोनी समस्ते बढ़िया हैला एतकी बात ता में जानले सुना हेबे पावर रो यूनिट सब कोन हे परबो वाट किलोवाट मेगावाट किलोवाट मेगावाट गोटे किलोवाट जदि नबा से 1000 वाट हबो वाट हबो गोटे मेगावाट नेले 10 पावर 6 वाट हबो ए सब आ गोटे हमर हे परबो वाट रो यूनिट ता जूल पर सेकंड हबो कि नाही आमे कहउछन पावर वर्क डन बाय टाइम थैंक यू वर्क डन बाय टाइम कहउछन वर्क डन नो यूनिट हला जूल टाइम रे सेकंड सो मु डब्ल्यू जूल बाय सेकंड नै परबी आ गोटे मन रखिबो इंपोर्टेंट यूनिट 1 हॉर्स पावर इक्वल टू 746 वाट एही यूनिट गुडा तम माने जतले सिटी दबो तम भीतर जदि के सिटी दबो यूनिट्स गुडा मन रखु दबो यूनिट गुडा पढे आ तमर त यूनिट डायमेंशन बोथ पढुछि 2019 ने कैपेसिटेंस रो डायमेंशन पढ़ी थी रिडबर कांस्टेंट रो यूनिट पढ़ी थी सब तो कोई डायमेंशन यूनिट आसुती
सो कोनोसी जिंस छाड़ी बनी मु बारंबार कहि छी जोटा चैप्टर पढिबा तार डायमेंशन बाहर करि करि देबा देखो मु एठी लेखली कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी कमर्शियल यूनिट मींस जो गुडा आमे एनर्जी इंडस्ट्री रे खर्च करूचंती हाउस होल्ड रे हमरो घर मानकर खर्च करूचंती ता यूनिट हला किलोवाट आवर पी इज इक्वल टू कोन लेखले पी इज इक्वल टू कोन लेखले डब्ल्यू बाय टी डब्ल्यू टा केते हो पी इंटू टी पावर टा जदी किलोवाट रे थिबो टाइम टा जदी घंटा आवर रे थिबो देन वर्क डन इज नथिंग बट मु कोची एनर्जी वर्क डन जहा एनर्जी से आमे बे कहिबा सो कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी आमे बे कहि परिबा किलोवाट आवर 1 किलोवाट आवर जो आमे करूछंती मीटर रीडिंग 1 यूनिट को ना केते यूनिट आसला देखिबा सेगुडा हला किलोवाट आवर एक्चुअल कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी किलोवाट आवर समस्त बुझिलो केति बाटा देखो क्वेश्चन डिस्कस करि गेला टाइम ओवर समस्त बुझिलो यस मैम यस मैम कमिंग क्लास रे आरो केवल थ्योरी संडे मोर अछि ता परे तमको प्रॉब्लम किछ करेला परे आमे प्रीवियस क्वेश्चंस डिस्कस करबा तने सेइ दिन संडे एग्जाम दबो एग्जाम भलो हबो देखिबो किछ गोटे डिस्कशन थ्योरेटिकल करबा हला सुनो ए क्वेश्चंस ता तमे ट्राई करथिबो करबा पई पावर पचारी छि जदी नआसिबो करबि हला निजे चेष्टा करबो नहले मु करबि किलोमीटर पर आवर अछि मीटर पर सेकंड को कन्वर्ट करबो हला करके देखिबो जदी हला हला मैं गोटे क्वेश्चन हां कह ए गोटे ही दै छि जस्ट गोटे दै छि आउ बाकी सबु एनर्जी रे काइनेटिक एनर्जी रो सबु क्वेश्चंस करिवो तो सेम क्वेश्चंस को बुलेई बुलेई दै छी सबु क्वेश्चंस करिवो हैला वीडियो पर सेंड कर दे हां हां निहाते हे गला समस्त सतेलेना अभिषा अनिशा यस मैम ओके मैम यस मैम और सुबिलानी अंकिता निवेदिता एते झियो सिबानी सिप्रा रंजीता होता है ना कितने बड़ा पिला अच्छा इनिशियली स्टार्ट करी करी जाओ अच्छा देखो आगो को तुम कैलकुलेशन पाक ऐसी कि वो तो मैं जब इनिशियली धीरे-धीरे आरंभ करी करी जाओ तो मुझे जमना भी डिफिकल्ट लगी बना मुझे ब्याज आरंभ भर सब वाले पिला हुए ऑल द पिला मैंने भी चेंज है लेनी सब वाले मुंह कुए हला कि रेपिति इनिशियली तमे आरंभ करिवो धीरे धीरे जोटा न बुझि परियो सब वाले पचारिवो तमे कॉल करिके पचारो मेसेज करिके पचारो सब वाले पचारिवो मैम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी टा अगेंस्ट ग्रेविटी रे जाउ जे तो तार वैल्यू रे कोन सबले नेगेटिव बाहरिबो सब बेले पॉजिटिव ऑलवेज पॉजिटिव कोन पई आमे एनर्जी कहिले एनर्जी मु कहबी तो भीतर माइनस 10 जूल रो एनर्जी अछि एंती कहि परिबि मैम कि तो ग्रेविटी रे अगेंस्ट जाउ छी तो ग्रेविटी अगेंस्ट रे जाउ छी किंतु आमे एनर्जी गोटे स्केलर क्वांटिटी पर तो आमे तार मोड नै जाउ छंती पॉजिटिव पाउ छंती कलर क्वांटिटी ना वेक्टर हेति मु देखिबि साइन देखिबि कोन देखिबि सो मु तार मोड ले जिबा एंड एनर्जी ऑलवेज पॉजिटिव आमे नियंती मैम जदे गोले थ्योरेटिकल क्वेश्चन करथियो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी ता पॉजिटिव ना नेगेटिव तले आमे कोन करि पॉजिटिव मारियो पॉजिटिव मारियो हां आज्ञा हला के रे सेप्रा आज्ञा मैम बहुत सारा पुला छ पढ़ुथिबा समस्ते कमिंग क्लास पई का समस्ते प्रीवियसली प्रिपेयर हे कि बसथिबो कहुथिबे आंसर करुथिबो हैला यस मैम यस मैम हाउ रखले बाय यस मैम थैंक यू मैम थैंक यू मैम बाय समस्त बाय आराम से पढ़ो बाय रहले अगेन